ये सारे UBT मशीनें हैं, Q3, Q4, Q5। ये देख सकते हो, ये सारी मशीनें जा रहा है। ये सब मशीन रेडी हुआ है और ये राजा भाई ने रेडी किया है और ये सारे मशीनें जा रहा है। देखिए ये सारी मशीनें देखो भैया, ये सब मशीन देखो, ये सब रेडी होकर के जा रहा है। सारी मशीनें देख सकते हो आप। ये वायु है, ये इधर देख सकते हो आपको, ये UBT है। इधर देखो ये जेक का UBT है। ये देखो ये सारी जेक का UBT है। तो ये सारी माल भैया निकाला है और ये सारी माल बाहर जा रहा है। आज मेरे पास जो है ना भैया दीपावली के ऑफर में 300 मशीन का ऑफर आया है। 300 मशीन का ऑर्डर आया है और ये 300 मशीन सारी देखो, आपको बाहर भी दिखाता हूँ, अंदर भी दिखाता हूँ, कितने सारे मशीन का ऑर्डर आया हुआ है। और ये सारे मशीन डिस्मैच हो रहा है। तो जिस भाई को भी होलसेल में मशीनें चाहिए सस्ता से सस्ता रेटों में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे शॉप पे आ सकते हैं और होलसेल रेट में सस्ता से सस्ता रेटों में लेकर के जाइए और अपना बिजनेस, अपना काम, अपना कारोबार स्टार्ट कर सकते हैं। नितेश भाई, अरे कहाँ चलेगा भैया, क्या धमाका करने वाला भैया? देखो ना, देखो देखो भैया, धमाका ही करने वाला। और ऑफर ही ऑफर है भैया। अच्छा। आज दीपावली का ऑफर ही ऑफर है। हाँ। और हर मशीन के साथ देखो आपको AM900 और W600 ये दोनों मशीन है भैया। और दोनों मशीन की क्वालिटी और कंडीशन देख सकते हो। ये पेगासस कंपनी का ओरिजिनल मशीन है और रेट रहने वाला है मात्र जो है ना 30,000 रुपए। मात्र 30,000 रुपए, एक प्रेस फ्री। इतने कम रेट के साथ में, इतने कम रेट के साथ में इतने बड़ा गिफ्ट, क्या बात है भाई। होता है दीपावली का ऑफर। जिसके बाद में देखिए भैया, ये देखिए W4 मशीन और E4। ठीक है, W4 और E4 ये दोनों मशीन है। हाँ। और इसके साथ जो भैया रेट रहने वाला है मात्र जो है ना 45,000 रुपए। 45,000 फ्री, एक प्रेस फ्री। मतलब सर प्रेस फ्री देनी है, देनी हर ओवरलॉक फ्लैट लॉक के साथ। हाँ। आपको एक प्रेस फ्री मिलेगा। क्या बात है, दोनों सेट पे एक प्रेस फ्री मिलेगा। ठीक है सर। देखो ये है काज और ये है बटन। मशीन की क्वालिटी और कंडीशन देख लो। क्या और रेट रहने वाला मात्र 55,000 रुपए। मात्र 55,000 रुपए, एक प्रेस फ्री। एक प्रेस फ्री भाई साहब, मतलब प्रेस फ्री। क्या बात है भाई। कंपनी की प्रेस, सर इस प्रेस की क्या कॉस्ट है वैसे? प्रेस की कॉस्ट है भैया मात्र 2500 रुपए। 2500 रुपए का गिफ्ट दे रहे हैं भाई। 2500 रुपए का गिफ्ट। और आइए लूट लो भैया दीपावली के। ये देखो भैया कंसाई की मशीन है। क्या बात है, कंसाई की मशीन है मात्र 35,000 रुपए और एक प्रेस फ्री। क्या बात है भाई, मतलब हर चीज के साथ में प्रेस फ्री मिल रही है। फ्री मिलेगा भैया, फ्री बिल्कुल। ये देखो भाई, और सर मशीनें तो काफी ज्यादा लगा रखी है भैया। देखो ना क्वालिटी, मशीन की क्वालिटी और कंडीशन भैया एकदम ऐसा लग रहा है डब्बा पैक मशीन। अरे भैया एकदम कंचा माल है भैया, कंचा माल एकदम। देखिए आपको ये सिलाई मशीन है और ये सिलाई मशीन है। सिलाई मशीन भैया रेट UBT की मशीन है 15,000 रेट था भैया, 12,000 रुपए कर दिया। अच्छा 12,000 कर दिया, मात्र 12,000 रुपए। ये टच पैनल की मशीन है, 18,000 रुपए रेट था, 15,000 रुपए कर दिया, मात्र 15,000 में ले जाओ। मात्र 15,000 में टच पैनल की। टच पैनल की भैया, जैसे आप टच वाला मोबाइल चलाते हो वैसे ही आपको टच पैनल की मशीन है। बिल्कुल, क्या बात है भाई, बड़े बड़े एकदम कंडीशन की मशीनें लगा रखी है। तो आइए आप वीडियो में बने रहिए और आगे हर चीज का आपको आइटम दिखाएंगे, रेट दिखाएंगे जी, और हर आइटम दिखाएंगे। तो इसके लिए हमारे पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद कॉल कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को बटन दबाइए और हमारे शॉप पे आइए और होलसेल में लेकर के जाइए। देखिए भैया, फिर उसके बाद में हम आ गए गोदाउन में। गोदाउन में भी दिखाते हैं। तो देखो ये सारे 202 की लाइन लगी है। देखो छत तक लगी हुई है, वहाँ तक ये सारी 202 की मशीन है और दीपावली के ऑफर में काफ़ी अच्छा रेटों में मिल जाएगा। सारी 202 की मशीनें हैं और रेट भैया सुनोगे 10,000 रुपये कर दिया 202 कंप्लीट। मात्र 10,000 रुपये में मिल जाएगा आपको 202 फुल कंप्लीट मशीन। और ये देखो ये आपको जेक का 96 मॉडल है, ये भी आपको काफ़ी अच्छा रेट में मिल जाएगा। देखो कितना बड़े स्टॉक में रखा हुआ है, हज़ारों की संख्या में माल रखा हुआ है। हम फैला के तो नहीं लगा रखे, गोदाम में जगह कम है, इसके लिए कोच के माल रखे हुए हैं। तो देख सकते हो कितना बड़ा हुआ है माल। तो ये सारी माल आपको मिल जाएगा मात्र 10,000, 11,000, 12,000 रुपये में। जिसके बाद में देख सकते हो इधर UBT वायु का लाइन है, तो आप वायु भी देख सकते हो कैसे लगा हुआ है मशीन। अब वायु का भी रेट आपको काफ़ी सस्ता कर दिया, 13,000, 13,500 रुपये रेट कर दिया। तो आपको वायु चाहिए तो वायु मिल जाएगा। इधर देख सकते हो आपको मैकी Q3, Q4, Q5 का सारी लाइन लगा हुआ है। तो आपको मैकी की मशीन चाहिए तो मैकी भी आपको मिल जाएगा काफ़ी अच्छा रेटों में। W4 चाहिए तो W4 भी आपको मिल जाएगा। E3 चाहिए E3 मिल जाएगा आपको। UBT चाहिए जो मैकी जेक, तो ये देखो ये सारे जेक का UBT लगा हुआ है, तो ये UBT भी आपको मिल जाएगा। तो ये सारे UBT का लाइन है और आपको UBT भी आपको काफ़ी अच्छा रेटों में मिल जाएगा। इधर देख सकते हो सारे ओवरलॉक का लाइन है, तो आपको ओवरलॉक भी आपको काफ़ी अच्छा रेटों में आपको ओवरलॉक भी देखने के लिए मिलेगा और ओवरलॉक भी आपको मिल जाएगा काफ़ी अच्छा रेटों में देखने के लिए। तो देखो ये सारे ओवरलॉक है उधर, इधर देख सकते हो, इधर भी ये सारी मशीनें लगी पड़ी है जो आपको देख रहे हो
कहीं भी खड़े होने का जगह नहीं है गोदाम में, सारी हर जगह माल लगा पड़ा है, खचाखच माल भरा पड़ा है। देखिए भैया ये सब माल जा रहा है आपको, तो ये मशीनें अंदर जैसे रेडी हुआ, देखो ये स्टैंड टेबल सब पैक हो रहा है, जैसे आपको शुरू में दिखाया हूँ। जो मशीन की गाड़ी सारी लोड हो रहा है, और इधर देख सकते हो ये सारे स्टैंड टेबल की गाड़ी लोड हो रहा है। ये सारे स्टैंड टेबल जाएगा, उधर मशीनें लोड हो रहा था, इधर सारे स्टैंड टेबल लोड हो रहा है, तो आपको दिखाया ही है।